भैया ने ये नोएडा में लगाए हैं। ये नोएडा और दिल्ली का बॉर्डर है, न्यू अशोक नगर के ही पास है ना भैया? और भैया कितने साल से लगा रहे हो? यहाँ पे तो अभी 4-5 महीना हुआ है। यहाँ 4-5 महीने। इससे पहले कहाँ लगाते थे? इससे पहले हम लोग लगाते थे ये सेक्टर 11 में, है ना? फर्नीचर मार्केट के बगल में, पुलिस थाना के पास। पुलिस थाना के पास भी ये लगा। 1-2 दुकान नहीं है हमारा। सेक्टर 62 में भी है, 18 में भी है, 5 जगह में है। ये DND हाईवे के साइड है, वैशाली में। अच्छा, तो अगर किसी को कुछ लेना है तो सेक्टर 15 साइड में आके, सेक्टर 14 और सेक्टर 14 के गेट के पास सोसाइटी के बाहर भैया ने लगा रखे हैं। मदर डेयरी इंडियन ऑयल के पास सामने। तो अब भैया ने पूरा एड्रेस बता दिए हैं, तो आप आना और ले लेना सामान। सेक्टर 14 के पास ही है और हमारी न्यू अशोक नगर में है, ज़्यादा दूर नहीं है। नोएडा दिल्ली का बॉर्डर है भैया, है ना? तो इंडिया ऑयल है यहाँ पे, तो आप आना। और भैया के पास बहुत अच्छे अच्छे सामान। भैया ये ले रहे हैं, और एक भैया के पास मैंने ये भी लिए, और एक गोल वाली ऐसे में ट्रे लिए, छोटी सी। बड़ी अभी भैया के पास है नहीं, आएगा तो मैं बताऊँगी आप लोगों को। और पूरा देखिए भैया का सामान बहुत अच्छा है भैया। और ये कटोरियाँ भी देखिए कितनी अच्छे हैं। और ऐसे वाले लैंप भी ले सकते हैं। ये लैंप बहुत अच्छा है, इसमें कैंडल का और अपने से भी होल्डर लगा के बन जाता है, बहुत अच्छा है। और किसी को बर्थडे गिफ्ट भी देना हो तो वो भी है। भैया गमले भी रखे हो आपने? गमले भी है, सब कुछ। वाह, पौधे भी। तो ये देखिए भैया ने के गमले। और वीडियो में देखना तो कमेंट ज़रूर करना भैया के लिए। और भैया के यहाँ बहुत अच्छे अच्छे आए हैं, ये देखिए। तो भैया हमें तो पता नहीं था कि आप गमला भी रखे हो। गमले तो अभी बहुत ही कम हो गए, पहले तो आगे दुकान था, आगे तो पूरा के लगा। और ये कप वाला कितने का है? कप वाला ही 250 रुपये का। तो भैया के यहाँ MRP भी बहुत अच्छा है, कभी भी आ सकते हो, क्योंकि डिस्काउंट भी भैया देते हैं, ऐसा नहीं है। तो ये हैं भैया के सारे गमले। और तो अब मैं भैया के यहाँ से गमले भी ले जाऊंगी और आप लोगों को दिखाऊंगी भी। ये भैया, और ये देखिए ये भैया का अच्छे हैं, बहुत अच्छा लगता है ये। और चीनी मिट्टी का है तो थोड़ी बहुत तो हो ही जाता है। सामान काफ़ी अच्छे अच्छे हैं, काफ़ी भी है, और ये भी है। तो आप भैया से संपर्क कर सकते हैं। ये देखिए ये तो मेरे पास है, जब मैं मेला गई थी तब लाई थी मेला से, मयूर विहार से। और 1-2 और ज़रूरत होगी तो ले जाऊंगी मैं। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना आप लोगों को ये सामान कैसा लगा, और लेने भी ज़रूर आना। मेरी वीडियो अगर न्यू अशोक नगर से हैं तो ज़रूर आना। सेक्टर 14 में बाहर ही भैया ने लगा रखे हैं, तो यहीं पे आ जाना और ले लेना, काफ़ी अच्छा है। तो चलो भैया, आपने सामान दिखाया, बहुत अच्छा लगा। आपका नाम क्या है? मेरा नाम मिर्जा है। अच्छा, तो ये भैया हैं हमारे, और सामान इनसे ले सकते हैं, इनसे संपर्क कर सकते हैं। ये ऑनलाइन भी कर देते हैं, अगर आप लेना चाहें तो ऑनलाइन भी कर देंगे। क्रोकरी हाउस से गूगल पे सर्च करना, वही तो ऑनलाइन हैं। तो मीशो में नहीं करे हो? मीशो में कर लेते हैं, मीशो में भी, फ्लिपकार्ट में। आपका सामान तो जल्दी बिकेगा, अच्छी अच्छी चीज़ें हैं। तो वो ऑनलाइन का उतना सिस्टम नहीं है, वो आपका ऑर्डर जाएगा, ऑर्डर एक पार्सल। तो भैया डिलीवरी भी कर देते हैं, ऐसा नहीं है। तो आप लोग भैया को ज़रूर देखना। और भैया का ये स्कैनर भी है, ये
तो चलिए गाइस, लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना, कमेंट करना मत भूलना। थैंक्स फॉर वाचिंग एंड बाय बाय। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और दिखाएंगे भैया के यहाँ से क्या क्या आए हैं। तब तक के लिए बाय बाय।